यार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल टेक्नो किंग आसू में। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं वन प्लस नॉट 3 5G के बारे में। और दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है कि आप किस तरीके से अपने मोबाइल में जब स्क्रीनशॉट लेते हैं तो साउंड को जो आता है वो नहीं आ पा रहा है तो इसे इनेबल कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पे क्लिक करके उसे ऑल पर सेट कर ले, ताकि मैं कोई भी नई वीडियो डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। क्योंकि दोस्तों, मैं ऐसे ही टेक वीडियो इस चैनल पर लाते रहता हूं। तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए सीधे टॉपिक पर आते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आप लोग को करना क्या, फर्स्ट एंड फॉल आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। देन आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। सिंपली आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करते जाना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको वहां पर साउंड एंड वाइब्रेशन वाला एक ऑप्शन शो हो रहा होगा। सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे आप कुछ इस तरीके के एक पेज पर आ जाएंगे। अब आपको नीचे की ओर स्क्रॉल कर देना है। नीचे की ओर स्क्रॉल करने के बाद आपको वहां पर हैप्टिक्स एंड टोन्स का एक ऑप्शन शो हो रहा होगा। सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके से बहुत सारे ऑप्शन ओपन हो जाएंगे, जिसमें से आपको तीसरा ऑप्शन शो हो रहा होगा स्क्रीनशॉट साउंड का। आपके इसमें अगर ये इनेबल नहीं है, मतलब आप जब भी स्क्रीनशॉट लेते हैं तो आपको जो स्क्रीनशॉट का जो साउंड होता है वो नहीं आ पाता होगा। और जब आप इसे इनेबल कर देते हैं तो आप देखेंगे कि आप जब भी स्क्रीनशॉट लेंगे तो उसमें एक स्क्रीनशॉट लेने का साउंड आएगा। तो दोस्तों, कुछ इस तरीके से आप लोग अपने मोबाइल में स्क्रीनशॉट साउंड को इनेबल कर सकते हैं। तो दोस्तों, यह था हमारा आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।